वेलकम बैक टू एसेंशियल्स ऑफ आयुर्वेदा। और आज हम लोग प्रवाल पंचामृत रस ये औषधि का डिस्कस करेंगे। तो हम लोग कल्पना नाम, ग्रंथ आधार, रोग अधिकार, श्लोक, घटक द्रव्य, विधि, मात्रा, अनुपान, रोगनता और रिसर्च अपडेट्स ये सब डिस्कस करेंगे। कल्पना नाम प्रवाल पंचामृत रस ग्रंथ आधार भेषज रत्नावली में आया है। और गुल्म रोग अधिकार ये रोग अधिकार है। तो प्रवाल पंचामृत रस कल्पना नाम ग्रंथ आधार भेषज रत्नावली रोग अधिकार गुल्म रोग अधिकार। इसका पहले दो लाइन इंपॉर्टेंट है। प्रवाल मुक्ता फलम शंख शुक्ति कपर्दिका नाम च सम अंश भागकम। प्रवाल पंचामृत मतलब 5 ही कंटेंट है, प्रवाल, मुक्ता, शंख, शुक्ति, कपर्दी। और इसमें सेकंड लाइन इंपॉर्टेंट है। प्रवाल मात्रम द्विगुणम प्रयोज्यम सर्वे सम अंशकम रवि दुग्धमेव। प्रवाल को 2 भाग लेना है, बाकी सबको 1 भाग, और इनको रवि दुग्ध में मर्दन करना है। तो 6 घटक द्रव्य है। प्रवाल मुक्ता फल, शंख, शुक्ति, कपर्दिका नाम, और इसको मर्दन करना है रवि दुग्ध में। इसको 7 पार्ट लेना है, AFI ने बोला है। नॉर्मली मर्दन के लिए कैसा QS फॉर मर्दन बोलते हैं, लेकिन यहाँ पर रवि दुग्ध को 7 पार्ट बोला है। फिर विधि, तो सभी घटक द्रव्य के साथ खलवा यंत्र में मिलाकर उससे अर्क दूध की भावना देना है। फिर तत्पश्चात गोला बनाकर उससे एक भांड में, देखो एक बर्तन लेना है, उसमें पहले आधा लवण भरना है, आधा नमक भरना है, फिर उसमें गोला डालना है, फिर बाकी उसको लवण में भरना है, और फिर उसको संपूट करके पूट देना है। फिर स्वंग शीत होने पर खुद से ठंडा हो जाने के बाद वो चीज़ निकाल कर सुरक्षित करना है। तो इसकी विधि है। उसका मात्रा 2 गुंजा। अनुपान इसका AFI में बताया नहीं है, लेकिन न्यायाचार्यों के मत से कोष्ण जल, शहद, पिपली चूर्ण, नींबू स्वरस ये सब इसके अनुपान है। फिर रोगनता AFI पार्ट 2 1637 में सब आया। अनाह, गुल्म, उदर रोग, प्लीहा रोग, कास, श्वास, अग्निमांद्य, अजीर्ण, ग्रहणी, अतिसार, हृदय रोग। फिर इसका रिसर्च अपडेट्स, तो इसका ये जो रिसर्च अपडेट्स है ये ग्लाइकोजन स्टोरेज डिसऑर्डर GSD1 की एक केस स्टडी है। तो वोन गियर के डिसीज़ बेसिकली इसमें जो अपना जो ग्लूकोज मेटाबॉलिज्म का जो साइकिल रहता है उसमें एक एंजाइम की डेफिशिएंसी रहती है, यानी GSD1A GSD1B ऐसे 2 डिसीज़ रहते हैं। तो उसके अंदर ये DY पाटिल पुणे कॉलेज की केस स्टडी थी। उसमें उन्होंने जो ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल दिया था उसमें प्रवाल पंचामृत रस भी यूज़ किया था। फिर एक्यूट पैनक्राइटाइटिस में भी ये पतंजलि आयुर्वेद कॉलेज हरिद्वार का केस स्टडी, इन्होंने इसमें एक्यूट पैनक्राइटिस में विथिन 15 डेज पेशेंट को रिलीफ दिया, वो उनकी केस स्टडी है। फिर ये एक डॉक्टरल डिसर्टेशन है प्रवाल पंचामृत का इन परिणमन शूल, मतलब खाना खाने के बाद जब दर्द होता है तो उसको परिणमन शूल बोलते हैं। तो उसमें भी इसके अच्छे रिजल्ट है। तो काफ़ी फिर इसके रिसर्च अपडेट्स और आपको अम्ला पित्त वगैरह पे भी मिलेंगे। तो काफ़ी वेल रिसर्च ड्रग है प्रवाल पंचामृत। तो क्विक रिवीजन करते हैं। कल्पना नाम प्रवाल पंचामृत ग्रंथ आधार भेषज रत्नावली रोग अधिकार गुल्म रोग अधिकार। फिर घटक श्लोक तो वही प्रवाल मुक्ता फल शंख शुक्ति कपर्दिका नाम। तो प्रवाल, मुक्ता, शंख, शुक्ति और कपर्दिक, और साथ में इसको रवि दुग्ध के 7 टाइम्स लेना है। प्रवाल 2 टाइम्स, बाकी सब 1 टाइम। फिर इसका विधि क्या, सबको अच्छे से रवि दूध अर्क दूध में वो करना है, खलवा करना है। उसके बाद फिर उसको एक भांड में आधा नमक भर उसका गोला बनाना है, और फिर एक भांड में आधा नमक भरकर उसमें डालना है, उसको वापस नमक से भरना है, फिर उसको पूट देकर वो प्रवाल पंचामृत रस को निकाल लेना है। तो ये विधि हो गई। फिर मात्रा 2 गुंजा। अनुपान ऐसे AFI में नहीं आई है, लेकिन कोष्ण जल, शहद, पिपली चूर्ण ये सब उसके अनुपान है। फिर रोगनता, तो अनाह, गुल्म, उदर रोग, हृदय रोग, तो काफ़ी उसकी रोगनता आई है। उसके बाद फिर रिसर्च अपडेट्स भी काफ़ी है। एक्यूट पैनक्राइटाइटिस की केस स्टडी है। ग्लूकोज जो डेफिशिएंसी है, ग्लूकोज स्टोरेज डेफिशिएंसी, वॉन गियर के डिसीज़ उसमें भी आया है। और फिर इवन डॉक्टरल डिसर्टेशन है परिणमन शूल के ऊपर।
तो काफ़ी वेल रिसर्च है। थैंक यू। थैंक्स।